टाटा सफारी गाड़ी के रेडिएटर की कंडीशन मैं आपको दिखाता हूँ कितनी ज्यादा खराब हो रखी है। लाल लाल से ये कलर होल में आपको दिखाई दे रहा है, ये मैं निकाल करके आपको दिखाऊंगा। तो ये जंग लगी हुई है, बहुत ही ज्यादा जंग लगी हुई है और ये जंग पूरे रेडिएटर में इस तरीके से जम गई है कि रेडिएटर में पानी घूमना बहुत ही ज्यादा मुश्किल हो रहा है और इसी वजह से गाड़ी बहुत ही ज्यादा ओवरहीट हो रही है। और ये सारी प्रॉब्लम आ रही है गाड़ी में कूलेंट ना डालने की वजह से। इसमें लंबे समय से पानी डाल करके रखा हुआ था, जिस वजह से ये पानी इसके अंदर जम चुका है और गाड़ी बहुत ही ज्यादा ओवरहीट हो रही है। तो कभी भी अपनी गाड़ी के अंदर आपको लंबे समय तक पानी डालकर नहीं रखना चाहिए, कूलेंट डालना चाहिए अच्छी क्वालिटी का, जिससे गाड़ी में ये जंग लगने की प्रॉब्लम नहीं आएगी। तो इसको हमें अच्छे तरीके से क्लीन कराना पड़ेगा रेडिएटर को और इसके अंदर कूलेंट डालना पड़ेगा, तभी इस गाड़ी की प्रॉब्लम सॉल्व होगी।